ਦੇਖੋ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵੱਲੋਂ ਕਿੱਦਾਂ ਵਾਤਾਵਰਣ ਨੂੰ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰੱਖਣ ਦੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਮੁਹਿੰਮਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਗ੍ਰੀਨ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਨੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੰਭਾਲੀ ਹੈ, ਨਿਗਰਾਨ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਚੱਲਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਕੋਰਟ ਇੱਥੇ ਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦੀ, ਹੁਣ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਗ੍ਰੀਨ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋ ਰਹੀ। ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕੂੜਾ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪਲਾਂਟ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ 31 ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਲੱਗਣੇ ਆ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਨਾ ਕੀਤੀ ਤਾਂ 5 ਲੱਖ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੀ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ, ਪੰਜਾਬ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵਾਤਾਵਰਣ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ NGT ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਮੈਂਬਰਾਂ ਸਣੇ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ SS ਮਰਵਾਹਾ ਪਹੁੰਚੇ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੱਧ ਰਹੇ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਇਸ ਤੇ ਠੱਲ ਪਾਉਣ ਲਈ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਪਰਾਲੇ ਕਰਨ ਲਈ ਲੁਧਿਆਣਾ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਅਤੇ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਜਸਟਿਸ ਆਦਰਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਗੋਇਲ, ਚੇਅਰਮੈਨ NGT ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਦੀ ਰੋਕਥਾਮ ਲਈ ਅਤੇ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲੇ ਵੇਸਟ ਦੀ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਸਖ਼ਤ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਕੰਮ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਲਈ ਸਭ ਨੂੰ ਹੰਬੜਾਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਉਧਰ ਇਸ ਮੌਕੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਵਾਤਾਵਰਣ ਪ੍ਰੇਮੀ ਸੰਤ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੀਚੇਵਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਸਾਡੀ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਦਾਲਤਾਂ ਨੇ ਇਹ ਤੇ ਸਖ਼ਤ ਫੈਸਲੇ ਲਏ ਹਨ ਅਤੇ ਹੁਣ ਜੋ ਵੀ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਫੈਲਾਉਣ 'ਚ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਵੇਗਾ ਉਸ ਤੇ ਸਖ਼ਤ ਤੋਂ ਸਖ਼ਤ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਵੇਗੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਦੀ ਕੋਈ ਅਣਗਹਿਲੀ ਵਰਤਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਅਫਸਰ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵੀ ਸਖ਼ਤ ਤੋਂ ਸਖ਼ਤ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਵੇਗੀ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਵਰਕਸ਼ਾਪ 'ਚ ਮੇਅਰ ਦੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਾ ਹੋਣ ਬਾਰੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਇਸ ਵਿੱਚ ਗੰਭੀਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੁਣ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਵੀ ਗੰਭੀਰ ਹੋਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਗ੍ਰੀਨ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਨੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੰਭਾਲੀ ਹੈ, ਨਿਗਰਾਨ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਚੱਲਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਕੋਰਟ ਇੱਥੇ ਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦੀ, ਹੁਣ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਗ੍ਰੀਨ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਨੂੰ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋ ਰਹੀ। ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕੂੜਾ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪਲਾਂਟ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ 31 ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਲੱਗਣੇ ਆ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਨਾ ਕੀਤੀ ਤਾਂ 5 ਲੱਖ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਨਾ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ 31-21 ਤੱਕ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਤੱਕ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 10 ਲੱਖ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਮਿਊਂਸਪਲ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਇਹ 2 ਥਾਵਾਂ ਤੋਂ 3 ਥਾਵਾਂ ਤੋਂ ਜਿੱਥੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਥਾਵਾਂ ਤੋਂ ਮਿਊਂਸਪਲ ਵੇਸਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ
ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਥਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ 5-5 ਲੱਖ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਕੰਪਨਸੇਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਨਿਗਰਾਨ ਕਮੇਟੀ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ ਆਪਣੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਗ੍ਰੀਨ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਨੂੰ ਭੇਜ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਜ਼ਰੂਰ। ਇਹ ਸੀਰੀਅਸ ਹੋਣਾ ਪਊਗਾ, ਸੀਰੀਅਸ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਰਟ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਗਾਈਡਲਾਈਨਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਅਤੇ ਸੀਰੀਅਸ ਹੋਣਾ ਪਊਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰੂਗਾ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰਵਿਸ ਬੁੱਕ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਊਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਵਿਧਾਨਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਰਿਟਨ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਫਿਸਰ ਨਾਲ ਕਰੂਗਾ ਅਫਸਰ 'ਤੇ ਵੀ ਹੋਊਗਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ ਨਾਲ ਕਰੂਗੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਹੋਊਗਾ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਅਸਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਇੰਨਾ ਸੀਰੀਅਸ ਕੋਈ ਵੀ ਸਟੈਪ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ 2000 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਕਾਨੂੰਨ ਸਖ਼ਤ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਐਕਟ ਦੇ ਅਧੀਨ ਕੇਸ ਦਰਜ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਅਫਸੋਸ ਹੈ ਕਿ ਅਜੇ ਹੋਇਆ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਊਗਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੇ ਚਿਰ ਤੋਂ ਹੀ ਇਹ ਸੀਰੀਅਸ ਕੰਮ ਹੋਇਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸੀਗੇ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪਲਾਂਟ ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਵਿੱਚੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਵਿੱਚੇ ਰੁਕੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚੋਂ ਬਣ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚੋਂ ਤਿਆਰ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸੀਰੀਅਸ ਇੰਨਾ ਸੀਰੀਅਸ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸੀਰੀਅਸ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂਗਾ। ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਸਨਲ ਲਾਈਫ ਨਹੀਂ ਆਏ ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਕੋਈ ਐਡਾ ਇੱਥੇ ਬਾਉਂਡ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਕੋਰਟ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰੂਗਾ ਉਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੂਗੀ। ਨਹੀਂ ਹਮ ਤੋ ਜੋ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਆਤੇ ਹੈ ਸਭ ਮੇਂ ਸੀਰੀਅਸ ਹੈ, ਹਰ ਇਸ਼ੂ ਮੇਂ ਸੀਰੀਅਸ ਹੈ, ਹਰ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕਾ ਇਸ਼ੂ ਸੀਰੀਅਸ ਹੈ। ਯੇ ਤੋ ਕਹਿਣਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ, ਆਪ ਲੋਗ ਅਸੈਸ ਕਰੀਏ। ਸਰ ਜੋ ਪੈਨਲਟੀ ਟੈਕਨੀਕ ਹੈ ਕਿਆ ਉਹ ਹੈ ਪੋਸੀਬਲ ਯਾ ਅਡਾਪਟ ਕਰਨ ਕੇ ਲਈ? ਦੇਖਿਏ ਜਿਸ ਸਬਕਾ ਮੰਨਣਾ ਕਿ ਜਡਲਟੀ ਟੈਕਨੀਕ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੇਂ ਡਿਫਿਕਲਟੀਜ਼ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੇਂ ਡਿਫਿਕਲਟੀਜ਼ ਹੈ, ਇੰਪੋਸੀਬਲ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਇੰਸ ਕੀ ਬਾਤੇਂ ਹੈ। ਇਟ ਇਜ਼ ਪੋਸੀਬਲ, ਇਟ ਇਜ਼ ਪੋਸੀਬਲ ਬਟ ਡਿਫਿਕਲਟ, ਡਿਫਿਕਲਟੀ ਕੋ ਤੋ ਜੋ ਜੋ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਜਿਸ ਕੋ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਚਲਾਨਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਇੰਟਿਸਟ। ਕਾਮਨ ਐਫਲੂਐਂਟ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪਲਾਂਟ ਕਭੀ ਜਡ ਐਲ ਟੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ, ਨਾ ਕਭੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ। ਜਡ ਐਲ ਟੀ ਪਲਾਂਟ, ਜਡ ਐਲ ਟੀ ਇਜ਼ ਏ ਪ੍ਰੋਸੈਸ, ਇਜ਼ ਏ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਆਫ ਇੰਡਸਟਰੀ, ਜਿਸ ਮੇਂ ਜਡ ਐਲ ਟੀ ਮੀਨਸ ਦੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਡਜ਼ਨਟ ਬ੍ਰਿੰਗ ਲਿਕਵਿਡ ਆਊਟਸਾਈਡ ਇਟਸ ਇੰਡਸਟਰੀ, uses it in the same process, that is jadal. to ye dying ke liye dying ke liye zaruri jo CETP is a treatment sir sir jo order aaya hai NGT ka RO ko lekar us pe ministry ka draft aa gaya sir ministry ka jo draft aa gaya hai NGT ne sir NGT ne aapki jo hidayatein hain wo maan rahe hain sab log serious hain par aur serious ki zarurat hai aur seriousness ki zarurat hai sab cheezon mein chal raha hai par abhi bahut dur hai achi goal abhi bahut dur hai मैंने आपको बताया सब सीरियस हैं और सीरियसनेस की जरूरत सर सर अभी हम लोग पंजाब की बात करें तो पंजाब में जितने भी हमारी टीम बनी है इन्होंने जो जुर्माने लगाए जुर्माने के बाद फिर वो लोग पोल्यूशन फैला रहे तो इसका क्या हाल है? नहीं पोल्यूशन कोई एक आदमी नहीं फैला रहा, ना एक आदमी रोक सकता। जैसे जस्टिस हमारे प्रीतमपाल जी ने बहुत अच्छा काम किया, सब कर रहे हैं काम अच्छे, तो लेकिन वो जुर्माने लगाना कोई सोल्यूशन नहीं निकल रहा, फिर वो दोबारा फैला रहे हैं उसका कोई सोल्यूशन? एक सोल्यूशन नहीं हो सकता नहीं सर।
जुर्माने से भी एक प्रेशर होता है और जुर्माना लगा दिया उससे ही सॉल्यूशन निकल जाएगा, ये भी सोचना गलत है। मैंने बताया है कि सब लोग सीरियस हैं और सीरियसनेस चाहिए और अवेयरनेस चाहिए। बहुत से सुझाव हैं, सब सुझावों के विचार की जरूरत है। हाँ, वही है ना, जब तक वेस्ट मैनेजमेंट प्रॉपर नहीं होगा तो नदियाँ नहीं सुधर। थैंक यू। क्योंकि पानी, हवा और धरती ये किसी फैक्ट्री में नहीं बन सकते, सांस किसी फैक्ट्री में बन नहीं सकता। सांस जो आ सकता है वो जो कुदरत की बनी हुई फ्रेश हवा है उससे ही आ सकता है। पानी जो हम पी सकते हैं वो जो नेचुरल पानी है उसी को पी सकते हैं। और पानी अगर पोल्यूट हो रहा है, जो खेती हो रही है, जमीन अगर पोल्यूट हो रही है, सॉयल पोल्यूट हो रही है, तो जो कितने भी साइंस, कितने भी एग्रीकल्चरिस्ट लाइफ को नहीं बचा सकेंगे। एग्रीकल्चरिस्ट भी खेती करके खाना, जो हमारा अन्नदाता है, वो हमें खाना तभी दे सकेगा अगर जमीन में फर्टिलिटी हो। अब ये खतरा क्यों पैदा हो रहा है और हम क्या कर सकते हैं? सबसे बड़ी बात, अभी लुधियाना में हम हैं और सुभाष नगर, बॉम्बे टायर चौक, कैलाश नगर, न्यू माधोपुर रोड, ये जो मैंने नाम बोला है, आप लोग इसको, इस इशारे को समझें। लुधियाना के जो लोकल लोग हैं, यानी यहाँ पर कूड़े का ढेर लगे हुए और लुधियाना के लोग डिमांड कर रहे हैं इस कूड़े के ढेर को उठाओ। पूरी कंट्री के अंदर जो कूड़ा जनरेट होता है, तरह तरह का वेस्ट जो जनरेट होता है, उसकी हम प्रॉपर उसकी मैनेजमेंट नहीं कर पाए। पूरी कंट्री में 4100 बड़े शहर हैं, 4100 के 4100 शहरों में कूड़े के ढेर हैं, बहुत बड़े। हमारे पास सरकार भी है, पब्लिक भी है, लोकल बॉडीज भी हैं, पैसा भी है, क्यों नहीं हम उसको उठा पा रहे? और उसका कारण क्या, उससे क्या असर क्या हो रहा है उस कूड़े से? अगर हम वेस्ट जो जनरेट होता है उसको प्रॉपरली मैनेज नहीं करते, उसके कारण जहां कूड़ा पड़ा है वो सॉयल उसमें लीचेट हो रहा है, सॉयल कंटेमिनेट हो रही है, सॉयल के साथ साथ उसके नीचे जो ग्राउंड वाटर है वो कंटेमिनेट हो रहा है, उसके कारण से उसमें बदबू आती है, लाखों मक्खियां मच्छर उस पर घूम रहे, बीमारियां फैल रही हैं। हमारी वेस्ट जो जनरेट हो रहा है पूरी कंट्री में, उसको प्रोसेसिंग आज के दिन 25-50% है, 50% से कम है। पार्लियामेंट्री कमेटी की स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से भी 20-25% जो वेस्ट जनरेट हो रहा है वो ट्रीट हो रहा है, बाकी अनट्रीटेड वेस्ट
गलियों में पड़ा है, सड़कों पर पड़ा है या अलग अलग जगह पर पड़ा है। अगर हम ट्रेन में बैठकर कहीं भी ट्रैवल करें तो देख सकते हैं सब तरफ कूड़ा पड़ा हुआ है। जो सीवेज जनरेट होता है उस सीवेज की ऑफिशियल स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से 37% हमारी मैक्सिमम सीवेज जनरेशन की कैपेसिटी है। 73% सीवेज अनट्रीटेड सीवेज वो वाटर बॉडीज में जा रहे हैं। और अकॉर्डिंग टू फर्दर स्टडीज 37% कैपेसिटी पर सारी कैपेसिटी एफिशिएंटली काम नहीं कर रही। एसटीपीज जैसा भी बताया गया, एसटीपीज बड़ा कॉस्टली इन्वेस्टमेंट है एसटीपी बनाना। ये इंजीनियरिंग सॉल्यूशन है और प्रोफेसर बाबू ने आपके सामने प्रेजेंटेशन दी बायोलॉजिकल सॉल्यूशन जो 10% कॉस्ट पर नेचुरल सॉल्यूशंस हो सकते हैं। तो एसटीपी जो 73% गैप है उसको फिल करना वो टाइम कंज्यूमिंग अफेयर है। एसटीपी लगने के बाद भी उसको चलाते रहना बड़ा मुश्किल है। तो ये जो लिक्विड वेस्ट म्यूनिसिपल वेस्ट जिसको बोलते हैं, ये दो चीजें गार्बेज और लिक्विड वेस्ट, ये तो नेचुरल जनरेट जहां ह्यूमन बींग्स है होती रहे और ये हम सबको पता है कि होना है, सरकार को भी पता है। तो क्या हम इतने सक्षम नहीं है कि इस वेस्ट को मैनेज कर सकें? इम्पॉसिबल नहीं है। मैं दूसरे वेस्ट की बात नहीं कर रहा हूं, इसके अलावा भी जो वेस्ट हैं बड़े डेंजरस हैं, इंडस्ट्रियल वेस्ट, केमिकल वेस्ट, हैजर्डस वेस्ट, ई वेस्ट, बायोमेडिकल वेस्ट। ये जब सब वेस्ट हैं इनको मैनेज ना करने का परिणाम ये है कि सब पानी आज के दिन ऑफिशियल स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से 351 रिवर्स स्ट्रेचेस पोल्यूटेड हैं और वो पोल्यूटेड रिवर स्ट्रेचेस फूड चेन को भी अफेक्ट करते हैं। पूरी कंट्री में मेजर 122 मेजर एयर पोल्यूटेड सिटीज हैं और 100 पोल्यूटेड इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स हैं। लार्ज स्केल इलीगल सैंड माइनिंग है जिससे रिवर इकोलॉजी अफेक्ट होती है। सो ये जो सीरियस सिचुएशन है इसको टैकल करना, सवेरे मेरी आज लुधियाना में पुलिस कमिश्नर से बात हुई, आए हुए थे यहाँ पर, मैंने कहा आप जो लॉ एंड ऑर्डर का काम कर रहे हो आप मर्डरर को पकड़ सकते हो, कोई दूसरे आदमी को इंजरी कॉज करता है उसको पकड़ सकते हो, पर जो मर्डर पर्यावरण से हो रहे हैं, पर्यावरण से जस्टिस जसबीर सिंह ने कहा कि इतनी उम्र कम हो जाएगी, वो तो एक है, तो लोग मर रहे हैं, लाखों करोड़ों लोग मर रहे हैं पर्यावरण सुरक्षा ना होने के कारण। हवा से बीमारियां फैल रही हैं, पोल्यूटेड हवा से बीमारियां फैल रही हैं, वाटर बोर्न डिजीजेज हैं, एयर बोर्न डिजीजेज हैं। तो दुश्मन की जरूरत नहीं, वो भी बड़े दुश्मन हैं, पर क्या हमने किसी ऐसे आदमी को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं या पकड़ सकते हैं कि ये पर्यावरण के कारण दूसरा आदमी मर रहा है? अगर हमारी कंट्री में 10 लाख लोग मर रहे हैं तो क्या 10 आदमी को हम सजा दे सकते हैं?
तो सजा का सिस्टम भी यहाँ इतना कामयाब नहीं है। उसके लिए यही है कि मरने से पहले या बीमार होने से पहले ही हम स्टेप्स उठाना है, और स्टेप्स उठाने हैं वेस्ट मैनेजमेंट को कंट्रोल करने का। हम जो वेस्ट जनरेट कर रहे हैं उसमें हम अवेयर हो जाएं कि उस वेस्ट को हम कैसे टैकल करें, और ये काम ना हम अकेले कर सकते हैं ना सरकार अकेली कर सकती, दोनों को मिलना पड़ेगा। आपको सरकार का सहयोग हर नागरिक को करना पड़ेगा और हर सरकार को नागरिक को साथ लेकर चलना पड़ेगा। एसटीपी बनाना है कोई एक प्राइवेट इंडिविजुअल नहीं बना सकता। बड़े बड़े जो स्टेप्स लेने हैं, इन्वेस्टमेंट करनी है, उसमें बिजनेसमैन को भी साथ लेना पड़ेगा, सरकार को भी सामने आना पड़ेगा, पब्लिक को भी सामने आना पड़ेगा, साइंटिस्ट को भी साथ लेना पड़ेगा। तो ये मुश्किल काम नहीं, मुश्किल है भी और पर इम्पॉसिबल काम। ये जो आपने पहल की है, इतने लोगों को बुलाया है, सबको बुलाया है, गांव गांव के लोगों को भी बुलाया है, बच्चों को भी बुलाया है, ऑफिसर्स को भी बुलाया है, ये अगर सब मिल जाए और ये अगर तय कर लें कि हमने करना है, किसी भी मुश्किल काम करने से के लिए सबसे बड़ा बात चाहिए एक इरादा, एक संकल्प, एक डिसीजन, डिटर्मिनेशन। ये अगर है बाकी चीजें सब आपके साथ आ जाएंगी। तो आज हम इतनी बड़ी संख्या में आए हैं, इतना बड़ा प्रोग्राम, इसकी सफलता यही होगी कि हम तय कर लें कि यस वी हैव टू डू इट। इतना ही सिर्फ तय कर लें कि वी हैव टू डू इट, कैसे करना है, क्या करना है, ये सब चीजें सामने आ गई। मैं आपका ज्यादा समय ले लूंगा, धन्यवाद। गुरु प्यारे गुरबाणी का भी फरमान है, पवन गुरु पानी पिता माता धरत महत। जेकर असी अपने वातावरण का ध्यान नहीं रखांगे प्रदूषण फैलावांगे, लोगों नु प्रदूषण तो जागरूक नहीं करवावांगे, उन्हें प्रदूषण फैलाने तो नहीं रोकांगे, तो साडे बच्चों का आने वाला भविख बहुत ही नेरे विच होगा, बीमारियों नाल जूझदा होगा। इसलिए जेकर असी अपने बच्चों का कल चंगा बनाना है तो सानू अज इस प्रदूषण से नत्थ पानी ही होगी। उम्मीद करते हैं तुसी भी अपना बनता फर्ज जरूर निभाओगे और प्रदूषण से नत्थ पाउण वास्ते अगे जरूर आओगे। विचार चंगे लगे हुण वीडियो लाइक ते शेयर जरूर करना, बाकी अपनी भावनावां नीचे कमेंट्स दे विच तुसी व्यक्त कर सकते हो। गुरबाणी अखंड बाणी वास्ते लुधियाणा तो प्रदीप भंडारी की रिपोर्ट। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। पंजाब अते पंजाबियत नाल जुड़ी हर गतिविधि, सत्ता अते सियासत दी हर खबर वास्ते हुणे सबसक्राइब करो गुरबाणी अखंड बाणी ते नोटिफिकेशन वास्ते बैल नूं रिंग करो।